अगर आपको किसी ने धोखा दिया है ना मेरी जान, तो मैं कोरे पन्ने पे लिख कर देता हूँ आपको, चैन से वो भी नहीं रहेगा। आपने वो बात तो सुनी होगी ना कि दगा किसी का सगा नहीं, ना मानो तो कर देखो, जिन जिन ने भी दगा किया है जाकर उनके घर देखो। फिक्र ना करो, रिवेंज विवेंज लेने की कोई दिक्कत नहीं है, कुछ पागलपंती मत करना, अपनी लाइफ पे ध्यान दो, फोकस ऑन योर सेल्फ। इस टाइम पेशेंस रखना बहुत जरूरी है आपको, कुछ गलत स्टेप मत उठाना। जिंदगी बहुत बड़ी है, भगवान कभी कभी हमारी लाइफ से जो हमारे लायक नहीं होती चीजें उनको हटा देते हैं, क्योंकि वो बहुत बेस्ट देना चाहते हैं यार। इस चीज ये पॉइंट ऑफ व्यू लेकर चलोगे ना आप, तो शायद आपके लिए इजी हो जाएगा। बट मैं आपको लिख कर देता हूँ, धोखा देने जिसने भी आपको धोखा दिया है ना, वो उनके हाथ में छोड़ दो बस। लव यू।